इतना सारा जानवर है। ओ ये लड़कियां क्यों इसलिए रो रही है? ये देखो हिरन, वाव, हाथी, ओ नो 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 नो, ये देखो शेर आक्रमण कर रहा है, लग रहा है हाथी पर। ये देखो पानी पीने सब जानवर आए हैं। ये देखो जंगल में ओ ऑटो सीएनजी रिक्शा भी है। चलो तो कार को आगे पीछे बैक करते हैं। चलो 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 हम देखते हैं क्या हो रहा है। ओ ये तो जानवर हाथी पे आक्रमण कर दिया। ओ ये देखो बच्चों आक्रमण को, ओ नो नो नो, हाथी गिर गया। ये देखो सब जानवर दोनों दोनों शेर आक्रमण कर दी। ओ इसको बचाना पड़ेगा गाइस। ओ इसको तो हम बचाना पड़ेगा। चलो क्या लेके आए, चलो हम बंदूक लेकर आते हैं बचाने के लिए। ये देखो हर हिरन देखो किस लिए यहाँ पर भाग रही है। देखो ये भी हिरन भाग रही है। ये देखो बच्चों भागो भागो, भाग रही है। ओ भाग गई हिरन भाग रही है। ये देखो ओ हिरन भाग गई। ओ कार के पास आ गई। ये देखो बच्चों कार के पास, चलो हम बंदूक लेकर आते हैं आगे। चलो ये देखो बंदूक लेकर चलते हैं बचाने के लिए। चलो चलो ओ चलो हम बंदूक से मारते हैं। देखो गोली, ओ ये देखो गिर गया। ओ चलो हाथी को हमको तेजी में लेकर भागते हैं। चलो पानी पी लो पानी पिला देते हैं। चलो भागो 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 भागो। ओ ये क्या है? मुर्गा, वाव नाइस। ये देखो मुर्गा भी है। ओ बच्चों ये देखो, वाव गाइस, वाव कितना न्यू मुर्गा। ओ मुर्गा भी लग रहा है पानी प्यासा हुआ है। चलो ये भी पानी पिला देते हैं इसको। पानी पी रहा है, देखो ये भी पानी पी लिया। ओ चलो मुर्गा को हम लेके आगे चलते हैं। चलो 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 चलो, देखो मुर्गा आ गया। ओ चलो और जानवर के देखो। ओ एक और हाथी यहाँ पर धंस गई है गाइस। ये देखो मिट्टी में धंस गई है, पानी पीने आई थी। इसको भी हमको लग रहा है बचाना पड़ेगा। चलो हाथी को बचा रहते हैं। चलो देखो अब इसको भी हम ले चलते हैं, डंपर पर लोडिंग करेंगे। चलो चलो इसको भी यहाँ पर हम धर देते हैं। ओ हिरन यहाँ पर भी है, इसको भी हम निकाल देते हैं। चलो ये भी पानी पीने आई थी, इसको भी पानी पिला देते हैं। देखो पानी पी रही है। चलो इसको भी हमें बता देता हूँ। ओ नो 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 नो, ये क्या है? ओ गाइस ये देखो क्या है? ओ चलो हम देखते हैं। ओ ये तो जेसीबी है। ये तो जेसीबी लग रहा है इसमें धंस गया है। ओ इसको तो हम निकालना पड़ेगा। चलो इसको हम निकालते हैं जेसीबी को। वाह ये देखो सुपर। चलो जेसीबी के बच्चे निकाल रहे हैं। चलो चलो जेसीबी को, चलो हमको जेसीबी को निकालते हैं। चलो हमको तो जेसीबी बड़ा वाला जेसीबी लाना पड़ेगा। चलो हम बड़ा वाला जेसीबी लेकर चलते हैं। चलो देखो ये देखो बड़ा वाला जेसीबी निकाल रहा है। चलो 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 चलो, ओ निकल गया। वाह ये देखो निकल गया। चलो इसको बैक करके पीछे लाते हैं। वो चलो ये भी जेसीबी को लेते हैं। ये देखो ये क्या आ गया? ये देखो जंगल में पौधा निकल गया है। देखो सब पौधा टूट के गिर गया है। इसको तो पौधा को यहाँ पर हम लगा देते हैं। चलो ये देखो लड़कियों को भी आक्रमण कर दिया लग रहा है से। ये देखो बच्चों इस लड़की को भी हमको बचाना पड़ेगा। चलो वाह इसको हम बचा लेते हैं। देखो ओ भागो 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 तेजी में भागो भागो भागो। चलो इसको भी हम भगा देते हैं। चलो देखो दोनों भाग रही है। देखो देखो दोनों भाग रही है। चलो चलो चलो। ओ बच्चों हमको इतना सारा जंगल में खिलौना जानवर सब मिल गया है। इसको बताओ हम क्या करें? ये देखो लग रहा है एक और कहीं है। ओ हेलीकॉप्टर भी है। ये देखो हेलीकॉप्टर पलट गया। ओ नो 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 नो, हेलीकॉप्टर पलट गया। तो चलो इसको हेलीकॉप्टर को ओ हेलीकॉप्टर भी सीधा हो गया। ये देखो ऑटो सीएनजी रिक्शा, ओ ऑटो सीएनजी रिक्शा को भी हम खड़ा करते हैं। ओ चलो ओ ये क्या है? चलो यहाँ पर हम देखते हैं ये क्या है। ओ चलो चलो चलो। ओ नो नो, वाह सुपर। ये देखो कितना अच्छा कार, वाह नाइस। चलो वीडियो को सब्सक्राइब करो। चलो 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 चलो। ओ इसको यहाँ पर धर देते हैं। चलो ये देखो हमको इतना सारा खिलौना मिल गया। ऑटो सीएनजी रिक्शा, वाह ऑटो सीएनजी रिक्शा कितना अच्छा। चलो इस ऑटो सीएनजी रिक्शा को हम चलाते हैं। मुर्गा में लड़ जाएगा। ओ मुर्गा इसमें लड़ गया। ओ नो, ओ देखो मुर्गा लड़ गया। ओहो ट्रक तो निकल गया। चलो हम ट्रक को ले चलते हैं।